मोहे गहे की लाज यश को बिंदास तुहार छो कौटल गुर से वियन सह सुहाए दर्शन पर से गुरु कै जन्म मरण दुख जाए हो ऐसे कुसम दे नुरियरसों कुरसों चटी है उठे सच्चे पातशाह मल जन्म जन्म दी कटी है सज्जन सच्चा पातशाह सिरसान स्वाहो इस पास बैठे सोही है सब नावे साहो सज्जन सच्चा पातशाह सिरसान साहो इस पास बैठे सोही है सब नावे साहो गुरु साहेब जीओ हर जेठ जड़न दा लोड़ी है जिस अग्गा सब नवन हर सज्जन दावन लगया किसे न देई बन गुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह परम सत्कार योग गुरु खालसा सात संग जीओ अज शुभ दिहाड़ा जेठ से महीने की संगरांद है जो 12 महीनों द्वारा सतगुरु महाराज जी ने गुरु अर्जन साहब जी ने संगतों की बेनती करन तो उपदेश दिते हैं सिख्या दिती है वो जेठ के महीने विच जिस तरह असं चाहते हैं कि इस महीना चंगा सुभायमान चढ़े इस विच कल कलेश ना हो शांति होवे सुख साड़ियां इच्छावां भी शुभ पूर्ण होंदियां रहन ही अपना मनोरथ हुंदा है सो जो सतगुरु महाराज जी ने जेठ के महीने द्वारा जो असं चाहते हैं कि इस तरह का माहौल बनया रहे तो वो जो उपदेश या सिक्ख्या सतगुरु साहब जी ने दित्तियां हन उन्हां दे विचार कर लीए क्योंकि इसे वास्ते ही घरां चों दूर नेड़े चों ये भावना रख के उत्साह दे नाल शरदा दे नाल इत्थे पुजे हैं जो सतगुरु महाराज जी जेठ दे महीने द्वारा उपदेश दिंदे हैं वो प्रेम दे नाल सरवण करिए हर जेठ जड़न दा लोड़ी है जिस अग्गे सावन वन संसार जो वाहिगुरु परमेश्वर ने रचना कीती है सो ए तो सानू इन्हां नेत्रां द्वारा प्रत्यक्ष ही दिस रहा है आप जिन्ना भी रूप रंग है शरीर हन स्थूल इन्हां नू नेत्र वेख सकदे है वेखना वेखन दे नाल वेख भी तां सकदे है जे नेत्रां दी वृत्ति देख जिहड़ी चीज़ वेखनी है उस दे नाल उसका संबंध हो जाए मेल हो जाए तां वो दिसदी है जे उस दे विच कोई पर्दा आ जाए फिर भी दिसदी नहीं या निगाह नेत्र कमजोर होण फिर भी दिसदी नहीं है सो ए संसार दी तां संसार कहिंदे कि जिन्नी भी सृष्टि वाहिगुरू परमेश्वर की पैदा की हुई है चारे खाणियां इहदे विच 84 लख जीव इहनू संसार कह दिंदे है
ਸੋ ਸੰਸਾਰ ਅਤੇ ਦੂਸਰਾ ਪਾਸਾ ਹੈ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ। ਇਹ ਦੋਈ ਪਕਸ਼ ਹਨ। ਜੇ ਤਾਂ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਜਾਈਏ, ਇਸ ਦੇ ਵੇਖਣ ਵਿੱਚ ਜੋ ਸੰਸਾਰ ਸੰਬੰਧੀ ਜਾਂ ਅਨਾਤਮਕਾਰ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ, ਉਹ ਕੰਨ ਦੇ ਸੁਣਨ ਵਿੱਚ ਲੱਗੇ ਰਹਿਣ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੇ ਫੁਰਨੇ ਦੁਆਰਾ ਫਿਰ ਬੋਲਣ ਦੁਆਰਾ ਉਹੀ ਜੇ ਬਚਨ ਬੋਲਦੇ ਰਹੀਏ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਈਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਪਾਸਾ ਵੱਧਦਾ ਵੱਧਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਦੂਸਰਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਅੰਤਰਜਾਮੀ ਹੈ, ਜਿਸਨੇ ਰਚਨਾ ਰਚੀ ਹੈ, ਪਰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਪਤ ਰੂਪ ਹੋ ਕੇ ਬਿਰਾਜ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਇਹ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਤੇ ਬਾਹਰ ਵੀ ਇੱਕ ਸਮਝਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਤਿੰਨ ਅਵਸਥਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਹਾਲਤਾਂ ਹੈ ਉਹ ਵਰਤ ਰਹੀਆਂ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਤੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਾਗ੍ਰਿਤ ਅਵਸਥਾ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਦੂਸਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਸੋਨੇ ਹਾਂ ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੁਪਨ ਅਵਸਥਾ ਹੈ, ਸੁਪਨਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਵੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਬਾਹਰਲੀ ਰਚਨਾ ਵੇਖਦੇ ਹੈ ਉੱਥੇ ਵੀ ਅੰਦਰ ਐਸੀ ਰਚਨਾ ਹੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਐਸਾ ਹੀ ਅਵਸਥਾ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਰਚੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਸੁਪਨ ਅਵਸਥਾ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸਰੀਰ ਹੈ ਇਹ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਨਾ ਆ ਸੰਸਾਰ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੋ ਕੁਛ ਅਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਉੱਥੇ ਨਵਾਂ ਹੀ ਸਭ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਵਿਚਾਰ ਬੁੱਧੀ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਕਰੋਗੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਸੁਪਨ ਅਵਸਥਾ ਹੈ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਗ ਹਨ, ਹੱਥ ਹੈ, ਪੈਰ ਹੈ, ਹੋਰ ਇਹਦੇ ਭਾਗ ਹਨ, ਮਸਤਕ ਹੈ, ਉਹ ਸੁਪਨਾ ਕਿੱਥੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ? ਜੋ ਅਸੀਂ ਇਸ ਆਪਣੀ ਬੁੱਧੀ ਨੂੰ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਐਸੀਆਂ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਵਾਂਗੇ ਜਾਂ ਸੁਣਾਂਗੇ ਸੋਚਾਂਗੇ ਅਤੇ ਇਸੇ ਨੂੰ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਵਿਚਾਰ ਮਿਲਣਾ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨਿਵਾਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਹ ਗੁਪਤ ਹੈ। ਕਥਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ, ਕਹਿਣੀ, ਕਥਨ ਕਰਨਾ, ਸੰਸਾਰਿਕ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਹਨ, ਹੋਰ ਵੀ ਰਾਜਸੀ ਵੀ ਲੜਾਈਆਂ ਪੜਾਈਆਂ ਦੀਆਂ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਹਨ,
ਇਹ ਹੈਗੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ। ਕੋਈ ਕਰ ਗੱਲ ਸੁਣਾਵੇ ਹਰ ਨਾਮ ਕੀ, ਉਹ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਵੀ ਮਿੱਠੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਪਿਆਰੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਕਹਿਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ। ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਇੱਧਰ ਦੀ ਲਗਨ ਹੈ, ਇੱਛਾ ਹੈ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ। ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ, ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਲਗਨ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਪ੍ਰੇਮ ਹੈ ਜਾਂ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਖਿਆਲ ਹੈ ਜਾਂ ਕਸਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਉਹ ਉੱਨੀ ਉੱਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਹੋਰ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਆਮ ਵਿਚਾਰਵਾਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਇਹ ਸਰੀਰ ਦੀ ਜਾਂ ਸੰਸਾਰ ਸਰੀਰਾਂ ਦੇ ਸਮੁਦਾਇ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਸੰਸਾਰ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਇਕੱਠ ਹੋ ਗਏ 84 ਲੱਖ ਜੂਨ ਦਾ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਹੁਣ ਸਰੀਰ ਦੀ ਗੱਲ ਆਈ ਹੈ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਨੁੱਖਾ ਦੇ ਉੱਤਮ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਉਹਨੂੰ ਸੋਚ ਸਮਝ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਉਪਦੇਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਹੋਰਨਾਂ ਜੂਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਲਓ ਇੰਨੀ ਲੱਖ ਦੀ ਗਿਣਤੀ, ਫਿਰ 84 ਲੱਖ ਦੀ ਗਿਣਤੀ, ਹੋਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਅਧਿਕਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹ ਬਲ ਬੁੱਧ ਵਿਚਾਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬਖਸ਼ੀ, ਇਹ ਮਨੁੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਪਸ਼ੂਆਂ ਪੰਛੀਆਂ ਨਾਲੋਂ ਸਾਨੂੰ ਸੁਤੰਤਰਤਾਈਆਂ ਵੀ ਹਨ ਜੋ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਇੱਛਾ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਕਈ ਕੰਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਬਲ ਤੋਂ ਬੁੱਧੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੈ, ਉਹ ਅਧਿਕਾਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਆਪ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੰਮਣਾ ਮਰਨਾ ਆਦਿਕ ਹੈ, ਉਸੇ ਦੀ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਅਨੁਸਾਰ ਸਭ ਕੁਛ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਪਸ਼ੂ ਪੰਛੀਆਂ 'ਚ ਵੀ ਉਸਦੇ ਹੁਕਮ 'ਚ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਦੱਸਦੇ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੇ ਤਾਂ ਇੱਧਰ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਡਾ ਉਹ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਐਸੇ ਸਕੂਲ ਕਾਲਜ ਹੋਰ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਾਈਆਂ ਹੈ, ਸਰੀਰ ਦੇ ਸਰੀਰ ਦਾ ਵੀ ਗਿਆਨ ਹੈ ਵੀ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਇਸ ਸਵਸਥ ਕਿਵੇਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ, ਠੀਕ ਕਿਵੇਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਔਰ ਸਮਝਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਚੰਗਾ ਹੈ, ਤੰਦਰੁਸਤ ਵੀ ਸਭ ਕੁਝ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸੁੱਖ ਨੂੰ। ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਪਰਮਾਰਥ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਹੈ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਉਹ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਖੋਜੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਸਰੀਰਕ ਖੋਜ ਮੈਡੀਕਲ ਸਾਇੰਸ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੇ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਖੋਜ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ, ਇਹਦੇ ਰੋਗ ਕਿਵੇਂ ਦੂਰ ਹੋ ਸਕਣ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਗ ਲੱਗਦੇ ਕਿਉਂ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਦੰਦਾਂ ਦੇ ਹੈ, ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਹੈ, ਗਲੇ ਦੇ ਹੈ, ਹੋਰ ਵੀ ਹੈ, ਦਿਲ ਦੇ ਵੀ ਹੈ, ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵੀ ਹੈ, ਉਹ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਚੰਗੀ ਖੋਜ ਹੈ ਵੀ ਉਹਦੀ ਜੇ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਤੇ ਆਹਾਰ ਵਿਹਾਰ ਠੀਕ ਰੱਖੇ ਅਤੇ ਆਦਮੀ ਬਿਮਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਸਿੱਖਿਆਵਾਂ ਦੀ ਜਾਂ ਅਸੂਲਾਂ ਦੀ ਉਲੰਘਣਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਖਾਣ ਪੀਣ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਸਵਾਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਣੇ ਕਰਕੇ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਰੋਗੀ ਹੁੰਦੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਵੀ ਬਚਨ ਹੈ
क्योंकि शरीर की लोड़ है, शरीर तंदुरुस्त होगा, बुद्धि ठीक होगी, तो फिर ही संसारक चीज़ों नू भी समझांगे, जड़ियाँ कोई छड़नियाँ उन्हां नू छड़नियाँ, माड़ियाँ चीज़ों नू या दूजे थां जिवें अग है, सप है, होर जहरीलियां चीज़ां उन्हां नू असीं नहीं हथ लाउंदे, दूर पिछे हट जाने हैं। बिल्कुल छोटे बच्चों नहीं वो ज्ञात हले होंगे, वो फिर माँ प्यो उन्हों का ख्याल रखते, नाले उन्हों की बुद्धि ये नहीं भी अच्छे हथ लाना कि नहीं लाना। गुरु महाराज ने भी चंचल मत बारक बपरे की सिर्फ अगन कर मेले। जिहड़ा बिल्कुल छोटा बच्चा है वह हाथ पैर तो हिलाउंदा है, पर उन्हें पता नहीं भी अग की इहदा हैगा साधोगी या सप भी बड़ा सोहना लगता उन्हें हाथ लाऊगा। वो माता पिता ही उन्होंने रक्षा करते थे, समझाते वेखी हाथ नहीं, जो दुख हो फिर तो हटूगा या रहूगा। इस तरह ही ये बच्चा उन्होंने इन्नी सूझ समझ है नहीं। साडे भी जीव आत्मा नूं चाहे शरीर माई भाई का है दोनों, उन्होंने जे ऐसी सूझ नहीं ना है तो बारक ही है। हम बारक हर प्रभ के है इने, तीजा चंगी चीज भगत जी ने कहा हथ न लाई कसुमड़े जल जासी टोला, वेखी कित कसुंबी रंग हुंदा बड़ा सोहना, पीले जे रंग का भी भा चमकी चंकी है। इस तरह ही जड़ा पराया चंगा रूप रंग वेख के जे उहदा संकल्प करेगा तो तेरा जीवन जड़ा सड़ बढ़ जाऊगा, सड़ बढ़ जाना, उहदे च गुण एक नहीं रहना, अवगुण आ जाणगे, अवगुण आने करके फिर शरीर भी दुखी होगा। जे संतोख रखेगा उहदे फिर वाहिगुरु परमेश्वर ने इहदे साधन भी बनाए हुए हैं कि इन्हां नियमां दे विच रहो माई भाई, ये चंगा साडा इत्थे भी सत्कार होगा। जिस वाहिगुरु परमेश्वर ने सिख्या दित्ती है जो असीं मन्नांगे तो वह भी प्रसन्न होगा। जिवें वाहिगुरु परमेश्वर वालों कुदरती नियम है सब वास्ते, जेड़ा किसे दी कोई आग्या मनदा है वो जेड़ा उहदे ते वो प्रसन्न हो जाता, खुश हो जाता है। इस करके जे वो सिख्या तो सानू दित्ती है वाहिगुरु परमेश्वर ने भी भाई तुसीं ठीक है, शरीर थोड़े बनाए है, हाँ जी आपे नर आपे फुनारी आपे सार आप ही पासा, गुरमुख संगत सेवा विचारो वाह वाह का वड़ा तमाशा। इन्हां निजमां विच ही रहो, इन्हां द्वारा निजमां द्वारा वाहिगुरु परमेश्वर ने जो इस विच सुख रखे हैं या वस्तुओं में सुख रखे हैं उन्हां द्वारा फिर कहिंदे भी देखो हिसाब नाल अंदाजे नाल देखो, नाले तो थोड़ा सत्कार होगा। जो हम माता पिता जब तो पहला ने उन्होंने बच्चे है अगे बड़े होंगे है फिर उन्होंने वास्ते उस संबंध की योग्यता समझ के प्रवृत्त होंगे है, फिर संबंध हो जाता है, फिर संबंध हो के फिर उन्होंने बच्चे वो माँ प्यो बन जाते हैं। जे तो उन्हां नियमां दे विच असीं जिहड़े वाहिगुरु परमेश्वर ने शरीर दे विच बल रख्या है, बुद्धि रखी हुई है, जे तो उहदी ठीक वरतों करांगे वो सानू वरतों मैडिकल साइंस शरीरक शिक्षा तो वो लोग इधरले पासे वाहिगुरु परमेश्वर ने उन्हां नूं बुद्धि दित्ती है, दिमाग दित्ता है, उन्हां तों सानू पता लगदा, जे आप नहीं पता लगदा
फिर आ चीज़ा साढ़े खाण वाली ठीक ने आ चीज़ा नहीं है उन्होंने हुंदिया होया भी फिर वाहिगुरु परमेश्वर ने वेख लो जीव दिती है जीव दे उत्ते ऐसी एक मास का ही टुकड़ा है ऐसी उसने नाड़िया होर सब चीज़ा बना दतिया ने छे रस है दुनिया दे विच वखो वखरे वो ग्रहण करनगे ये फर्क पै जाए जबान दे विच शाले हो जाए या होर चीज हो जाए फिर दुखी भी होंगे है कि वो आनंद भी नहीं आता फिर दूसरे पास साड़ी गल दे विच दूजे पास लगते क्यों समझ सोच के कवि पंडित जी ने लिखा वो रामचंद्र जी के उपाशक सन रघुवीर दे हम जानत भी पब भोग सो रोग बुरे ते बुरे हे वाहिगुरु परमेश्वर राम जी कि जेड़े बहुते स्वादा विच पैना ते बहुते खाण पीण दे विच पै जाना असी जानते भी हैं ये माड़े है पर पूर्व पापन के बल से मन मोर पदार्थ और तरे मन मोड़ते भी हैं फिर भी वो जड़े पिछले पाप ने ना कर्म किए हुए है उल्ट पुलट संस्कार पे हुए है वो मलो मली खिंच के ले जाते हैं उन्हां विच स्वाद है वो साधों दुख प्राप्त होवे भोगों रोग सो अंत भगोवे माए मात पिता बिन बाल न हो संतान नहीं हो सकती संबंध तो बिना पर जे उहदे विच खचत ही हो जाएंगे तो फिर मरेंगे कि खप टुट रहे कार जे पराई कर वाले जे होर होगी फिर वह तो भी वाहिगुरु परमेश्वर ने डर पै भी दिता थानू दुख होणगे ऐसे भी दुख हुंदा है ते अगे परलोक विच भी जिवें निखिध चीज़ां जिहड़ियां ने है वो कहिंदे बना क्यों वाहिगुरु ने दित्तियां वो बनाइया इस वास्ते ने भी बुद्धि भी तैनू दित्ती है दूसरे भी है स्वतंत्रता भी है इस दे विच कि तू आप सोच समझ के उन्हां चीज़ां नू छड ते चंगे पासे लग नहीं तो फिर दुखी ऐसे भी होंगे अभी जिमें है मन जिस वेले दुखी होंगे कदे सोचा इस गल कि दुखी होए मन नू सुख क्यों नहीं प्रतीत होंदा सुख नू चाहुंदे आ उदों शरीर का संबंध है मन दे नाल मन एक ज्ञान शक्ति है वो समझ करती है जिस तरह मोटी समझ वास्ते अपनी चमड़ी है चमड़ी दे विच वाहिगुरु परमेश्वर ने तत्ता ठंडा ते कूड़ा ते सख्त ये करड़ी चीज़ है एकदम एक सकिंट दे विच भी एक सकिंट दे नालों भी पहला उहदा ज्ञान उन कर देना ऐसी वाहिगुरु परमेश्वर ने रखी है इस करके भी जे अग गए तो उन्हें माड़े हथ न लाई एकदम पिछे हट इतों तक वाहिगुरु परमेश्वर ने ये जिहड़ी सूझ समझ है ते विचार है ये सब उस वाहिगुरु परमेश्वर वालों आई है जिन्हों ज्ञान कहते हैं ये संसारिक ज्ञान है शरीरिक ज्ञान है समझ सूझ है पहला इस तरह विचारा नू सूझ समझ के फिर अगे उस क्यों सूखम है गंभीर है गुप्त है वो इतों ही हूँ लै लो भी जड़ा ज्ञान या होर चीज़ है
एक रेत दे किनके है, रेत दे किनकियां नालों भी साडे शरीर दे अंदर सूखम वस्तुआं ऐसियां हन जैसे जत पहारा, जिन्हों ब्रह्मचर्य कहते हैं, बड़ा अमोलिक है। रेनू असी एवं नष्ट करी जाने, जब ती नहीं ना होगा उद ती हौली हौली आऊगा। जवान अवस्था है, बचपन दे विच कुछ होर है, बुढ़ेपे विच घटती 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 जाती है, और चंगी विचार होगी होर घटूगी। वाहिगुरु परमेश्वर दे अगे अरदास करांगे होर घटूगी, ब्रह्मचर्य आवेगा, श्रेष्ठ गुण आउणगे। पर जिन्हां श्रेष्ठ गुण आए हुए हैं पता लग जाता भी बंदा सच बोलता है कि झूठ बोलता है, चोरी करता है कि हेराफेरी करता है। जिहड़ा चंगा आदमी है वह तो बचता है, कि जिहड़ा अमलां दे विच लग्या है भी उहदा तो माड़ा ही नतीजा है। इत्थे देखते हैं भी अमल खांदे खांदे या अखीर उन्हां दी मौत है, जिगर मेदे खराब हो जाते हैं। हाँ, चार दिन वह अनंत अनंत बहुत बढ़ जाता है। कई तरह के अमल ऐसे वाहिगुरु परमेश्वर ने, पर फिर भी दुखी हुए जे कोई कहे जहरा क्यों बनाती हैं वाहिगुरु परमेश्वर ने। कई देख लो ऐसे जहरीले जहरा ने वो आदमी की सुरत नूं गुम कर देंदे हैं। डॉक्टर ने ऑपरेशन करना, टीका लाने है तो उन्होंने सानू तकलीफ नहीं होंगी, है तो इस वास्ते है फिर असी उन्होंने दुरुपयोग कर रहे हैं। सो ये जिन्ना भी ज्ञान है वह वाहिगुरु परमेश्वर का यह जहा शरीर नहीं है, यह जहा साडा है या होर पशु पंछियों के। तो इस तरह ही जोड़ा सूक्ष्म शरीर है उहदी विचार अगे तो अगे हुंदी रहनी, कथा किहड़ा भी समाप्त हो जाती अगे तो अगे उस दीआं विचारां ते मन दे नाल फिर जिहड़ी विचार लैके आया उहनूं सांभ के रखना, सांभ के रखना। होर पासे उहो जिहे आदमियां दे नाल उहनां दे बोलण चलण तो दूर रहना, उहनां दे बैठण उठण तो भी दूर रहना, नहीं तां इत्थे सुणी उत्थे होर हो जाऊगी, निकल जाऊगी। कहिंदे निकल गई, निकल तो आप गई, जो दूसरे ना वो संस्कार अंदर गए दूसरे भुल गए। अभी माड़े मोटे याद रहे, जे उ जी ही कोशिश करे, नहीं तो आप ही वो तो दूर तो रह सकता है। जिन्ना क अपना लोगों ने कम है उन्हें बोलो चलो, फिर बाकी उधर लगे रहो। तो जिस वाहिगुरु परमेश्वर ने ज्ञान दिता है, अखां दे विच वेखण दा ज्ञान दिता है, कन्नां दे विच सुन दा ज्ञान दिता है, जो वाहिगुरु परमेश्वर कहिंदा है भी चंगीआं गल्लां सुनो ते चंगाई चीज़ नूं वेखो ते बुद्धि दे नाल विचार करो, थोड़ी तरक्की हुंदी हुंदी ऐसी बुद्धि बन जाएगी कि वो वाहिगुरु परमेश्वर आनंद स्वरूप है, थानू आनंद आउण लग पऊगा। केवल कथा दी विचार विच ही नहीं, तुरदियां फिरदियां भी, कम करदियां भी आनंद नूं सारे ही भालदे है। ते ज्ञान सूझ समझ जो वाहिगुरु ज्ञान स्वरूप है। चलो जे ना भी बुद्धि समझ आवे किसे दी तां किसे दे जे आऊ ज्ञान स्वरूप, कह तो दिता मैं भी ज्ञान स्वरूप है, फेरे बैठ के भी ज्ञान स्वरूप जिहड़ी समझ है, समझ कह दो ज्ञान कह दो, ऐसा ज्ञान पदार्थ नाम गुरमुख भाव रस रस मार, उहदा मनन करना, उहनूं मार दूजे पासे जांदा तो उधले पासे हटाउणा है। सो वाहिगुरु ज्ञान स्वरूप है ते सुख स्वरूप है ए, ते इसे करके उहनूं वी सुख स्वरूप इको ओंकार ठीक है। उसे उपदेश हो तो थोड़े अद्धे घंटे या दो घंटों के अमृत छकाया तो वो अपने भी उन्होंने सिक्ख्या देती, पर उसकी विचार फिर गुरमुखों के नाल सुसंगत दे विच करी जानी है। तो उस जड़े मनन करन वाले ने कंखी एक दर्श तुहार,
ये नहीं भी तुम यही पाड़ोगे कि कोई ऐसा ही पूर्ण होवे जेड़ा जा होर चीज ठीक है अगे तो अगे अवस्था वाले ने कि गुरबाणी तो पूर्ण ही है वो भी पूर्ण है वाहिगुरु परमेश्वर दी इन्हें उपदेश लाओ उन्होंने साढ़े बच्चा हूं ताइया हो सकती हैं विचारा उपदेशों के पर यह जी गुरबाणी है वाहिगुरु परमेश्वर की है इस करके इसका विचार भी जेडे मनन करने वाले है और शुद्ध विचार करने वाले है अपने देह का मनन कराने वाले नहीं है सो वाहिगुरु परमेश्वर ज्ञान स्वरूप है ते वो सदा सदा ही जहा शरीर तो रहना ही नहीं है ना मन ने रहना है ना इन्हें दूसरिया चीजा ने रहना है तो बुद्धि भी इको जी नहीं रही इन्हें बुद्धि मेरी कमजोर हो गई इस वेले मेरा कहना गल ना मेरे न कर मैं बहुत गर्मी लगी है मेरा दिमाग ठीक नहीं है तो पानी पुनी पियाओ ठंडा ठंडा तो फिर आपे नाड़ियों नाल संबंध है नहीं तो बहुत ही त्यौहार लगे तो जबान भी रुक जाती है साडा तो यह है पदार्थों के आधार से ही है सारा शरीर भी मन बुद्ध भी तो वाहिगुरु परमेश्वर जड़ा है वह आधार देन वाला है वह इन तो स्वतंत्र है जिस वेले असी उधरले पासे उहदा चिंतन करांगे या सुखाले रूप दे विच समझ लो भी जिवें कोई कथा वार्ता इतिहास सुनदा है गुरु नानक साहब महाराज जी का भी वह तो इस तरह के सीगे उन्होंने तो ना भुख ना ते ना होर जा ना दुख ना होर पानी से भी रौन तुरे जाते काशां च भी तुरे जाते पतालां च भी चले जा वो एक वाहिगुरु परमेश्वर ने औधी स्वरूप के हद स्वरूप के दिखाया भी ऐसी वाहिगुरु वाली जोड़ा लगता है उसी हो जाता उन्होंने ना जन्म है तो ना मरण है हर जन्म मरण विहीन दस चार चार प्रभीन तो वो गुण जड़े ने सुन के सब तिने भी गुण है अंडज खाणी विच है जीरज खाणी विच है बनस्पति विच है वह सब वाहिगुरु के कोई गिण सकता है वो नहीं पता लग सकता भी वाहिगुरु गुण कोई हैगा तो एवं साडा तो मन वही रहा भी खबरे है कि नहीं है पर जो ऐसी विचार करांगे भी जिन्ने गुण है या अपने शरीर की विचार करांगे तो फिर उसका इस तरह उसनू याद करने नाल फिर वह अपने जे चंगी चीज़ नू याद करो तो चंगे ही अंदर संस्कार पैंदे है भैड़िया चीज़ों नू वेखो भैड़े संस्कार पैंदे है चंगिया चीज़ों नू वेखो गुरमुखा नू वेखो कि संसार दे विच आदमी ऐसे कहंदे मत्थे लगे अज नहीं कम हुंदा कोई चंगा आदमी कम लगे भी अज कम सौर ऐसिया विचारां भी संसार दे विच ने